वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग एंड गुड मॉर्निंग गाइस। तो गाइस आज मैं दिखाऊंगा आपको कि हम कैसे जाते हैं कॉलेज पर और वहाँ का एक्सपीरियंस कैसा रहता है। ये सारी चीज़ें मैं आपको इस ब्लॉग में कवर करने वाला हूँ, तो कंटिन्यू बने रहना गाइस ब्लॉग में। अभी बैग पैक कर लिया है मैंने, ये रहा मेरा बैग और अभी चलते हैं गाइस कस्टमर की लोकेशन पर। ये गाइस अपना मोटर ब्लॉग का सेटअप जो कि मैंने हेलमेट में कर रखा है। तो अभी चलते हैं गाइस। तो गाइस ये खड़ी है अपनी बाइक, अभी चलते हैं गाइस। काफ़ी टाइम भी हो गया है, 11:30 तो यहाँ पे बज गए मेरे को। और मेरे पास अभी 2 कॉल्स हैं। अभी पेट्रोल भी मेरे को लग रहा है डलवाना पड़ेगा उसमें, क्योंकि पेट्रोल कम दिख रहा है। ये गाइस पेट्रोल पंप, अभी चलते हैं यहाँ पे और डलवाते हैं पेट्रोल। ये डल रहा है पेट्रोल। गाइस ये देखो, ये है रविदास घाट। यहाँ से लेके और रुड़की तक ये रविदास घाट ही कहलाया जाता है। काफ़ी अच्छा और सुंदर मतलब यहाँ पे लगता है। और सबसे जो मुझे अच्छा लगता है ना, वो है यहाँ का, देखो एक चीज़ दिखाता हूँ आपको। ये नदी, ये कितनी प्यारी सी लगती है मेरे को। ये जब इसकी साइड साइड जाते हैं ना हम लोग, तो जो फील आता है ना साइड में चलने का, पास में नदी, भाई एक नंबर फील आता है। तो चलते हैं गाइस बिना टाइम गवाए, क्योंकि मेरे पास 2 कॉल है और फिर शाम को मेरे को जल्दी से ऑफिस पहुंच के फिर वहाँ से मेरे को घर भी निकलना है और इस बीच में और भी काम है। तो जल्दी अपना काम ख़त्म करते हैं। आज है सैटरडे वैसे भी, तो कल संडे का छुट्टी रहेगी, तो फिर मेरे को आज ही निकलना होगा घर पे। ये देखो गाइस कितना प्यारा ये पुल जो पड़ रहा है ना, देखो पुल बहुत ही प्यारा लगता है। क्या फील हो रहा होगा देखो। तो फाइनली गाइस अभी मैं आ गया हूँ, क्वांटम यूनिवर्सिटी के पास आ चुका हूँ। और हमारी जो लोकेशन है, जिस कस्टमर के यहाँ पे हमें जाना है, तो अभी लोकेशन तो ये रहा। फाइनली गाइस अभी मैंने दोनों कस्टमर के यहाँ पे विजिट कर लिया है और दोनों की प्रॉब्लम ही सॉर्ट आउट कर दी है। फिलहाल अभी चलते हैं हम हरिद्वार के लिए। तो हमारा सेटअप रेडी है और अभी मैं खड़ा हूँ जस्ट सहारनपुर हाईवे पे। तो अभी चलते हैं यहाँ से। तो चलते हैं गाइस, अभी निकलते हैं यहाँ से। काफ़ी टाइम हो गया है, आई थिंक 3:30 बज रहे हैं अभी। देखो काफ़ी अच्छा फील होता है यहाँ के, पास में नदी है और साइड में सड़क जा रही है। भाई बहुत अच्छा फील होता है। आई थिंक बरसात के मौसम में कितना अच्छा फील होता होगा यहाँ पे। जो देखने को मिल रहा है ना दृश्य, वो एक अलग ही लेवल का है, एक नंबर। बहुत अच्छा फील हो रहा है, क्योंकि पानी इतना साफ है और फिर ऊपर से प्राकृतिक है चारों तरफ, साइड से पेड़ पौधे और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाते हैं इनको। कोई नहीं गाइस, चलते हैं अभी। सो फाइनली गाइस काफ़ी नज़दीक आ चुका हूँ मैं अपने गांव के, और चलते हैं अब गांव में। काफ़ी दूर था गाइस, मेरे फ़ोन में बैटरी कम था, तो इस वजह से मैंने पूरा आपको दिखाया भी नहीं है। तो कोई नहीं गाइस, चलते हैं अभी फ़िलहाल। तो गाइस ये है देखो, यहाँ से ये धर्मशाला शुरू हो जाती है गांव के स्टार्टिंग में ही, अम्बेडकर धर्मशाला है। ये है गाइस प्यारा सा छोटा सा घर, और ये हमारे 2 कमरों का काम चल रहा था, ये वो हैं। ये कर दी गाइस हमने बाइक खड़ी यहाँ पे। और क्या खा रही है? आम भी, ये खा रही है गाइस आम भी। और छोटी वाली वो आ रही है।
नमस्ते भी ना कर रही। माँ नमस्ते, दी नमस्ते, भाई नमस्ते। तो फाइनली गाइस घर आते ही देखो किस तरह की आंधी तूफान आ रहा है। देखो मौसम भी ऐसा बादल बादल हो गए आसमान में सारे। और देखो कैसा मौसम हो गया। और ये देखो मेरी भांजी लाई है मेरे लिए खरबूजा। देखो आंधी बहुत तेज चल रही है।